हेलो दोस्तों, वेलकम टू यूट्यूब चैनल। दोस्तों आप सबको हमारे यूट्यूब चैनल पर वेलकम करता हूं। दोस्तों खुशामदीद करता हूं। दोस्तों देखिए, आज मैं असेंबल करने वाला हूं। ये देखिए पीछे आप सब पार्ट्स देख रहे हो, इसको अब मैं असेंबल करने वाला हूं। ठीक है, क्या क्या पार्ट्स है मैं आपको बता देता हूं। देखिए सबसे पहले क्या है, i7 का प्रोसेसर है, 12 जनरेशन का प्रोसेसर है। ठीक है, i7 12 जनरेशन का प्रोसेसर है, प्लस ये जो है गीगाबाइट मदरबोर्ड है, B660M DDR4। इसमें क्या है, 12 जनरेशन का जो भी प्रोसेसर आता है, i3 में ले लीजिए, i5 में ले लीजिए, i7 में ले लीजिए, इसमें क्या है सपोर्ट ले लेगा। ठीक है, और ये जो बोर्ड है ये विथ वाईफाई वाला बोर्ड है, विथ वाईफाई वाला ये बोर्ड है। ठीक है, तो ये 12 जनरेशन का, ये i7 12 जनरेशन का प्रोसेसर है, और जो मदरबोर्ड जो है B660M, ये क्या है DDR4 विथ वाईफाई वाला मदरबोर्ड है। ठीक है, प्लस उसके साथ क्या है SMPS 650 वाट का SMPS है, कूलर मास्टर का हैवी वाला SMPS है। ठीक है, और क्या है इसमें देखिए, इसमें जो ये 1 TB का NVMe SSD हार्ड डिस्क है सैमसंग का, प्लस क्या है रैम इसका 1632 GB का रैम है। और ये जो आप देख रहे हो ये लिक्विड कूलर है। लिक्विड कूलर कैसे फिट करना है, क्या करना है, इसके लिए मैं अलग कभी वीडियो बना दूंगा। ठीक है, कैसे लिक्विड कूलर लगाना है। ठीक है, ये देखिए लिक्विड कूलर है जो प्रोसेसर के ऊपर लगाते हैं। उसके बाद आप देखिए ग्राफिक कार्ड है GT 730 4GB DDR3 का क्या है ग्राफिक कार्ड है। ये क्या है नॉर्मल यूज़ के लिए, गेमिंग वगैरह के लिए, नॉर्मल गेम भी आप कर सकते हो। ठीक है, तो ये प्रोग्रामिंग के लिए ये क्या है, ये इनफ है, बस है, काफ़ी है इतना। ठीक है, और आप देख रहे हो ये क्या है, कूलर मास्टर का क्या है, हाँ कूलर मास्टर का कैबिनेट है। ठीक है, ये फुल सेट सिस्टम बनने वाला है दोस्तों। इसमें क्या है, आपको अगर ज़्यादा गेमिंग करना है, ठीक है, ज़्यादा बड़े बड़े अगर गेम खेलना है तो आपको इसमें कुछ नहीं है, ये जो ग्राफिक कार्ड है आपको दूसरा लेना पड़ेगा, जो हैवी वाला जो आता है ना 8GB 6GB का जो ग्राफिक कार्ड आता है, हैवी वाला आपको हैवी वाला लेना पड़ेगा। ये जो सिस्टम है ये आप नॉर्मल यूज़ के लिए बहुत ज़बरदस्त है। ऑफिस का ऑटोकैड हो गया, डिज़ाइन हो गया, जो भी हो गया, ये उस काम के लिए बहुत ज़बरदस्त सिस्टम है। ठीक है, तो दोस्तों मैं इसको असेंबल करता हूँ। ठीक है, असेंबल करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कैसे असेंबल किया हूँ, क्या किया हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, पूरा असेंबलिंग का वीडियो नहीं बना सकता हूँ क्योंकि बहुत लॉन्ग हो जाएगा, तो फिर कभी इंशाल्लाह बना दूँगा पूरा कैसे असेंबल करना, क्या करना है। और ये लिक्विड कूलर है, इसको कैसे फिट करना है, कैसे लगाना है, आपको अगर सीखना है, जानना है, तो उसके लिए मैं वीडियो ज़रूर लेके आऊँगा। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि लिक्विड कूलर का वीडियो बनाना है या नहीं। ठीक है, तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल में नए आए हो तो चैनल को क्या करना है, सब्सक्राइब करना है। ठीक है, चलो।
हेलो दोस्तों, देखिए असेंबल सब हो गया है। ठीक है, असेंबलिंग सब कर लिया हूँ। ये मदरबोर्ड बैठा है, ये ग्राफिक कार्ड है, यहाँ पे रैम है, यहाँ पे देखिए RGB वाला जो लिक्विड कूलर था ये भी लगा दिया हूँ। देखिए इसका जो लिक्विड कूलर का जो वीडियो है मैंने अलग से बनाया। ठीक है, मैं उसका डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूँगा। वीडियो लॉन्ग हो जाएगा इसलिए मैं इस वीडियो में ऐड नहीं करूँगा, इसके लिए अलग वीडियो बनाया। ठीक है, मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूँगा, आप जा करके उसको देख सकते हो। ठीक है, तो RGB कैसे लिक्विड कूलर कैसे फिट करना है, कैसे कनेक्ट करना है, और लिक्विड कूलर के साथ जो भी वायर वगैरह जो भी स्क्रू वगैरह जो आता है सब इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, सब ज़रूरत होता है, तो देख लीजिए कैसे फिट किया हूँ। ठीक है, मैं इसको ऑन करके भी मैं आपको दिखा दूँगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए ये असेंबल हो गया है। ठीक है, ये देखिए SMPS है, पावर देना है आपको। और ये वाला जो है क्या वाईफाई, ये विथ वाईफाई वाला मदरबोर्ड है। ठीक है, ये वाईफाई का एंटेना दिया है, ये मैग्नेट के जैसा बैठता है। देखिए ठीक है, ये ग्राफिक कार्ड है, इसमें क्या है HDMI पोर्ट है, VGA पोर्ट है। ठीक है, जो भी ये सब है, USB पोर्ट भी है, C टाइप का सब है इस पर। और यहाँ पे देख लीजिए ये RGB का जो लाइट है, जो लिक्विड कूलर में जो लाइट है वो आप चेंज कर सकते हो। ठीक है, ये लिक्विड कूलर का पूरा ये कनेक्शन है। ठीक है, उसके लिए वीडियो बनाया, आप उसको सही से आप देख लीजिए कैसे कनेक्ट करना क्या नहीं करना। और ये फ़ैन के लिए ये सब कनेक्टर देता है। ठीक है, ये 2 फैन इसमें लगा हुआ है। ठीक है, देखिए तो मैं इसको एक बार ऑन करता हूँ, अब देखिए ये देखिए ये सामने भी RGB फैन है। ठीक है, ये देखिए ये कूलर मास्टर का। ठीक है दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आप हमारे चैनल में नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, फिर अगले वीडियो मिलते हैं।